अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हज़रत बिलाल और आप देख रहे हैं HB इंफॉर्मेशन। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि RJ45 क्लिप या कनेक्टर किस तरह नेटवर्क केबल को लगाए जा सकते हैं। इसको नेटवर्क केबल भी कहते हैं, ईथरनेट केबल भी कहते हैं और इसको कैट 6 केबल भी कहते हैं। आजकल नेटवर्क केबल दफातर के साथ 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 घरों में भी इस्तेमाल होता है। दूसरे कमरों में कंप्यूटर कनेक्टिविटी के लिए और नेट राउटर लगाने के लिए नेटवर्क केबल को इस्तेमाल किया जा सकता है। अक्सर ये क्लिप जब ख़राब हो जाती है तो हमें ये केबल दुकानदार के पास ले जानी पड़ती है। आज मैं आपको बताऊंगा कि RJ45 क्लिप्स या कनेक्टर किस तरह इसको लगाए जा सकते हैं। चलो नेटवर्क केबल को अभी हम क्लिप्स लगाते हैं। इसको हम अभी कनेक्टर को लगाते हैं। कनेक्टर को लगाने के लिए हमें इस नेटवर्क केबल के कोटिंग को हटाना है। तकरीबन 2 इंच इसको से कोटिंग को हटाना है। ये हमने अभी इसके कोटिंग को हटाया है। अभी देखते हैं नेटवर्क केबल में हमारे साथ 4 पेयर होते हैं और इसमें 8 वायर होती है। इसके अंदर बास केबल में इसके अंदर एक प्लास्टिक की CSM होती है जो उसको सपोर्ट करती है। नेटवर्क केबल में हमारे साथ ये 4 पेयर होते हैं। इसमें ये हमारे साथ वाइट ऑरेंज और वाइट ब्लू और दूसरी इसके साथ ब्लू कलर होती है। एक वाइट ग्रीन और ग्रीन कलर होती है। वाइट ब्राउन और प्योर ब्राउन कलर होती है। इसको लगाने का तरीका ये है कि इसको हम पहले अलग अलग करेंगे सब वायर को। अभी हमने सब वायर को अलग अलग कर दिया है। इसकी अपनी एक सीक्वेंस होती है इस नेटवर्क केबल को लगाने के लिए, जो आपको मैंने तस्वीर में दिखाई है। अभी हम इसको सीधा करते हैं इस स्क्रू ड्राइवर के ज़रिए। पहले हम इस नंबर पर हम इसको वाइट ऑरेंज लेंगे, फिर ऑरेंज। तीसरे नंबर पे हमारे साथ आती है वाइट ग्रीन। फिर इस चौथे नंबर पे आती है ब्लू। 5वें नंबर पे हमारे साथ फिर लगाना है हमने वाइट ब्लू को। 6ठे नंबर पे ग्रीन वायर को लगाना है। 7वें नंबर पे हमने वाइट ब्राउन को और 8वां नंबर पे हमने ब्राउन को लगाना है। इसको हम अभी इस तरह सीधा करेंगे। अभी इस वायर को हमने सीधा की है। इस कनेक्टर को लगाने के लिए हमें इस कोटिंग को इसके अंदर जाना चाहिए। बस लोग इसको बाहर छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से एक बार 2 बार इस कनेक्टर को निकालने से ये कनेक्टर ख़राब हो जाती है। इसको लगाने का तरीका ये है कि इसको यहाँ तक इसमें अंदर जानी चाहिए ये कोटिंग। हम अभी इसको काटते हैं। ये हमने अभी इसके ज़रिए काटा है। इस जेब को इसके अंदर डालना है अभी।
अभी हमने इसको अंदर किए RJ45 जैक में। अभी इस क्रैंपिंग टूल की मदद से हम इसको प्रेस करते हैं। ये हमारी RJ45 कनेक्टर लग गई है। आप इसमें अभी देख सकते हैं कि इस कोटिंग को हमने बिल्कुल इस क्लिप के अंदर की है, जिससे ये प्रेस हुआ है। अभी हमारी ये एक तरफ RJ45 जैक लग गई है या कनेक्टर लग गई है। अभी हम इसी तरह इस दूसरी तरफ भी इस कनेक्टर को लगाते हैं। अभी हमारी ये दूसरी साइड को भी RJ45 क्लिप लग गई है। इसमें 8 वायर होते हैं, जिसमें ये फर्स्ट 2 वायर होते हैं, ये वाइट और ऑरेंज जो वायर होती है फर्स्ट 2, ये हमारी सेंडिंग के लिए इस्तेमाल होती है। इसमें 4 और 6 नंबर जो वायर होती है ये हमारी रिसीविंग के लिए इस्तेमाल होती है डेटा को, और 4 और 5 नंबर वायर ये हमारे साथ स्टैंड बाय पे होती है, जिसमें ये 7 और 8 नंबर वायर है। ये IP कैमरे जो होते हैं इसको एंड पे जो PoE स्विच लगाते इसके लिए 12 वोल्ट सप्लाई के लिए ये हमारी इसमें हम दे सकते हैं। हम इस केबल को टेस्ट करते हैं कि हमारी केबल अभी ठीक है या इसमें कोई मसला है। ये नेटवर्क केबल टेस्टर इसको कहा जाता है, या ईथरनेट या कैट 6 केबल टेस्टर इसको कहा जाता है। इसको हम अभी चेक करते हैं। अभी हम इसको चेक करते हैं। ये हमें 8 वायर है हमारे, इसमें हर एक जो ब्लैंक करेगी तो ये वायर हमारी ठीक होगी। ये भी हमारी 1 नंबर वायर ठीक है। ये दोनों तरफ पे ये लाइट जो ब्लिंक कर रही है, इसका मतलब है हमारी ये सब वायर बिल्कुल ठीक है और ये केबल अभी काम करेगी। ये आज की वीडियो हमारी 3 नेटवर्क केबल के बारे में। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। मिलते हैं एक अगली वीडियो में एक नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।